तो हमने अपने लास्ट लेक्चर में स्टडी किए जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ब्रायोफाइटा, जिसमें हमने एक डिटेल्ड अकाउंट कैरेक्टरिस्टिक्स का देखा, व्हाट आर वेरियस मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स अबाउट दी ब्रायोफाइट्स एंड व्हाट आर वेरियस रिप्रोडक्टिव फैक्टर्स एंड इन व्हाट मैनर रिप्रोडक्शन ऑकर्स एंड इन व्हाट मैनर लाइफ साइकिल पैटर्न इज बीइंग ऑपरेटेड इन ब्रायोफाइटा, कि किस तरह से हैप्लो डिप्लोंटिक या डिप्लो हैप्लोंटिक हम कह सकते हैं कि लाइफ साइकिल चलती है। अब हम आते हैं उसके स्पेसिफिक क्लासिफिकेशन पर कि व्हाट आर थ्री मेन क्लासेस ऑफ ब्रायोफाइट्स, कौन कौन सी हैं एंड व्हाट आर थ्री स्पेसिफिक मेंबर्स दैट आर थ्री सॉरी व्हाट आर वेरियस स्पेसिफिक मेंबर्स दैट आर प्रेजेंट इन आवर एनसीईआरटी। वैसे तो बहुत सारी स्पीशीज हैं, लेकिन हम एक ब्रीफ अकाउंट उन्हीं का ही पढ़ेंगे जो हमारे एनसीईआरटी में प्रेजेंट है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी स्टार्ट विद द क्लासिफिकेशन ऑफ ब्रायोफाइटा में। फर्स्ट ऑफ ऑल वन नंबर क्लास that we are to study is Hepaticopsida. Hepatico is taken from the liver. So that is why these are also called the liverworts, जिनको हम liverworts भी बोलते हैं। Liver-like structures, liver lobe-like structure होता है इसकी species का, and this is also helpful in curing various liver-related ailments. Liver से related कुछ problems हैं, उनसे related जो भी medicines हैं, इन species के द्वारा obtain की जाती है। That is why they are coming under the liverworts. इनको हम क्या बोलते हैं? Most commonly they are called the liverworts. And second we are to study Enthoceratopsida. Enthoceratopsida. They are also including. They are also commonly called the hornworts. क्योंकि इनका capsule क्या होता है? जैसे horn grow करता है ना, उसका एकदम से rapidly जो hard like structure होता है, horn means seen of the animals. In that manner, it also capsule of Enthoceratopsida also grows like that. तो इसीलिए the common name is called the hornworts. And third one we are to study is Bryopsida. Bryopsida और मस्काई और इसमें हम study करेंगे mosses. That are specialized or little bit advanced member of the bryophytes. वो हम study करेंगे। तो first of all, if we start with the members that are related to the class of Hepaticopsida, तो उसमें two main common members that are thalloids-like structures हैं, जो हम पहले भी मैं आपको बता चुकी हूँ। And what are these thalloid-like structures? These are rickettsia, is the simplest of all, and it is a flattened thallus. Flat thallus होता है इसका। And the Markensia that is mentioned in our NCRT और उसके जो predominant diagrams भी बनाए गए हैं, they are dorso-ventrally flattened structure. थोड़ी सी इनकी dorsal और ventral surface बन जाती है, that is why they are called the dorso-ventrally flattened structures are present. ठीक है? तो Markensia is more most commonly found and both of these found in hilly areas, in moist shady places, on tree trunks, inside the wood, on the moist soil. सब जगह ये मिलते हैं and some of the leafy members like porilla, जैसे कि porilla भी present होता है, जिसमें there is a row of two leaf-like structures that are present alternate manner. Alternate means opposite to each other. Axis पे present होते हैं and these leaf-like structures and their branches and they are giving the leafy appearance. किस तरह से देते हैं? एक लीफी अपीयरेंस देते हैं, जैसे कि ट्रीज के अंदर प्रेजेंट होती है, या हम कह लें कि ट्री लाइक स्ट्रक्चर की जो स्टेम और उसकी ब्रांचेस होती हैं, जस्ट ए फॉल्स अपीयरेंस ऑफ ट्री एंड इट्स ब्रांचेस। ऑफ कोर्स दे आर वेरी स्मॉल इन हाइट, 1-3 सेंटीमीटर हाइट ही मैक्सिमम इनकी प्रेजेंट होती है इन सब ब्रायोफाइट्स के अंदर। ठीक है? तो फ्लैटेंड स्ट्रक्चर किस में मिलता है? रिक्शिया में। एंड दिस डॉर्सोवेंट्रियल फ्लैटेंड लीवर लाइक स्ट्रक्चर, liver-like structure that is dorso-ventrally flattened is present in Markensia. और जब हम इनकी thallus-like structure को देखते हैं ना, जैसे soil के surface पे एकदम से इस तरह से उभरे हुए होते हैं, कि they are representing the upper dorsal surface and lower surface is ventral surface. तो इस तरह से appearance कैसे होती है? They are also dichotomously branched. Dichotomous branching क्या होती है? Whenever their trip grows, dichotomous branching. Dichotomous branching में whenever the tip grows, तो it divides into two. जैसे ही tip grow करती है, two form में divide हो जाती है. फिर से इनकी जो tip
बनती है एपिकल सरफेस या टर्मिनल सरफेस होती है, वहां पे एक डिप्रेशन सी डेवलप होती है जिसको हम कहते हैं एपिकल नोच, और उस एपिकल नोच से अगेन बाइफर्केशन इज देयर, और इन दिस मैनर दे कवर होल ऑफ द सरफेस ऑन विच दे आर प्रेजेंट, पूरी सरफेस को वैसे ये कवर करते चले जाते हैं और एक कारपेट लाइक स्ट्रक्चर और अपीयरेंस को प्रोवाइड करते हैं। तो डॉर्सल सरफेस इज हैविंग ग्रूव लाइक स्ट्रक्चर्स, ठीक है, ऑन वेंट्रल सरफेस आर आल्सो प्रेजेंट मिड रिब, कुछ पार्टीशंस होती हैं, एंड ऑन दिस मिड रिब ऑन द वेंट्रल सरफेस सम रूट लाइक स्ट्रक्चर्स दैट आर कॉल्ड द राइजोइड, जो कि यूनिसेलुलर होते हैं, एंड सम स्केल लाइक स्ट्रक्चर्स दे आर प्रेजेंट ऑन बोथ ऑफ द साइड ऑफ द मिड रिब। ये मैंने तो डॉर्सल सरफेस बनाई है ना, अगर हम इनकी पिछली वेंट्रल सरफेस पे देखेंगे, अपर सरफेस को डॉर्सल बोलते हैं, तो नीचे की सरफेस को ऐसे उल्टा करके देखेंगे तो जहां पे भी मिड रिब वाला पोर्शन है, मिड रिब यानी कि जो मीडियम लाइन है, उस दोनों लाइन की तरफ मल्टी सेलुलर कलरलेस स्केल लाइक स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होंगे, ठीक है। तो मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर्स आर स्केल्स, numerous scale like structures are present and they are meant for the what they are attached to the substratum by means of these rhizoid or scale like structures, or these scale like structures are also called the amphigastra, inko hum amphigastria bhi kehte hain, and they are having some structures in the form of jaise ki ek parenchymata simple tissue hota hai na plant ka, वैसे ही इनकी स्ट्रक्चर डेवलप होती है, उनकी सेल्स वैसे ही होती हैं, हैविंग द ईयर कैविटीज इनसाइड देम अलोंग विद सम स्टोरेज टिश्यू, ठीक है। तो इस तरह से ये डाइकोटोमस ब्रांचिंग इज अ मेन करेक्टरिस्टिक फीचर दैट इज गिविंग द लोब लाइक अपीयरेंस, लीवर की लोब्स की तरह की अपीयरेंस देते हैं, एंड दैट इज व्हाई दे आर कॉल्ड द लीवर वॉट्स, लीवर वॉट्स बोलते हैं क्योंकि स्ट्रक्चर ही ऐसी होती है, ठीक है। एंड इफ वी टॉक अबाउट देयर स्ट्रक्चर्स व्हेन दे आर अबाउट टू रिप्रोडक्शन, तो फर्स्ट ऑफ ऑल इफ वी टॉक अबाउट द वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन ऑकर्स बाय मींस ऑफ, कैसे होती है, फ्रेगमेंटेशन, दैट इज अ सिंपल मेथड ऑफ प्रोपोगेशन, वेजिटेटिव बाय फ्रेगमेंटेशन बाय ट्यूबर फॉर्मेशन, ट्यूबर इज अ टाइप ऑफ ए स्टोरेज टिश्यू, जैसे कि हम पता है, हमें मालूम है कि ट्यूबर में रिजर्व फूड मटीरियल होता है, तो ट्यूबर फॉर्मेशन इज ऑल्सो देयर, और जब उस ट्यूबर को सॉइल में व्हेन इट इज प्रेजेंट ऑन द सॉइल इट इज जर्मिनेटिंग टू फॉर्म ए न्यू थैलस लाइक स्ट्रक्चर बाय कंजम्पशन ऑफ द फूड दैट इज प्रेजेंट इन साइड द ट्यूब, ट्यूबर, ट्यूबर के अंदर जो भी फूड प्रेजेंट होता है उसकी कंजम्पशन से क्या एक नया थैलस लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं। मोर ओवर देयर आर सम स्पेसिफिक स्ट्रक्चर्स, एडवेंटिशियस ब्रांचेस आर ऑल्सो देयर that are present on the surface, ventral surface pe, wo bhi rickshaw and markansia mein common vegetative method of propagation hai, and some cup-like or we can say bud-like structures that are called the gamma are present, gamma are present in, or these are to germinating buds, kuch buds hoti hain aur multicellular bud-like structure present in cup-like structures, cup-like structures को क्या बोलते हैं जिसके अंदर ये present होती हैं? These are gamma cups और a sort of cup-like और receptacle-like structure, जैसे कि dorsal surface के ऊपर ही markansia में या rickshaw में कुछ receptacle-like structures होते हैं जिनको हम कह देते हैं gamma cups, और इनके अंदर जो reproducing spores present होते हैं जिनको specially क्या कहते हैं gamma, and whenever these gamma are liberated they are taken, जब भी gamma cups में से ये gamma बाहर आते हैं या spore like structure बाहर आते हैं, and then they fall on the soil and or on the substratum to give rise to a new thallus again, जब भी soil की surface पे जहाँ पे भी ये present होते हैं ये gamma cups क्या करते हैं गिरते हैं and they form a new structure, तो most common and important means of asexual buds are the gamma, gamma cups, और इनकी cells क्या होती हैं haploid, because it is a gametophyte, तो this we have to keep in mind कि these gamma cups are also haploid in nature, क्या होती हैं haploid structure के होती हैं, ठीक है। और जब when these thallus like structure get matures then on the tip of these there are present some specialized branches, जैसे कि some species are monoecious and some are dioecious, monoecious में we can say कि rickshaw आते हैं, both the sex organs are present on the same thallus,
ठीक है, दैट कम्स इन विच रिक्शा इज दियर, एथीरिडिया एंड आर्जिगोनिया सेम पे होते हैं, लेकिन डायोशियस कौन सा है, मार्केशिया, जिसमें मेल एंड फीमेल आर डिफरेंट थैलस, डायोशियस कंडीशंस जिसमें मेल एंड फीमेल सेक्स ऑर्गन्स आर प्रेजेंट ऑन सेपरेट थैला, सेपरेट पे होते हैं, तो दिस ऑल्सो वी हैव टू कीप इन माइंड। इधर लिख देती हूँ, उधर स्पेस नहीं है, ऑलरेडी आई हैव मेड द डायग्राम ऑफ देम, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, इनके डायग्राम्स इज ऑल्सो दे आर ऑल्सो इम्पॉर्टेंट। तो दिस थैलस लाइक स्ट्रक्चर जो मैच्योर हो जाता है, एंड दिस इज अ डिस्क लाइक स्ट्रक्चर दैट इज हैविंग द 8 लोब्स, इसमें नियर अबाउट 8 लोब्स होती है, डिस्क लाइक स्ट्रक्चर दैट इज कॉल्ड द एंथीरिडिया, एंथी दिस ब्रांच इज स्टॉक ब्रांच इज कॉल्ड द एंथीरिडियोफोर, और डिस्क लाइक स्ट्रक्चर आर हैविंग द एंथीरिडियल चैम्बर्स इन विच एंथीरिडिया आर प्रेजेंट, एंथीरिडिया आर मेल सेक्स ऑर्गन्स, ठीक है, ऑन दैट आर प्रोड्यूसिंग बाय फ्लैजलेट, जो कि एक करेक्टरिस्टिक फीचर है ब्रायोफाइट्स का, मेल सेक्स ऑर्गन्स या गैमिटोफाइट कह लो, कौन सा, एंथीरिडिया, ठीक है, और इसमें बाई फ्लैजलेट एंथ्रोजोइड्स आर प्रोड्यूस्ड, एंड दे मूव टूवर्ड्स द फीमेल फॉर द सेक्शुअल रिप्रोडक्शन, ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ सेक्शुअल रिप्रोडक्शन दे आर अट्रैक्टिंग टूवर्ड्स द फीमेल थैलस, दिस नीड ए वाटर मीडियम, थिन फिल्म ऑफ वाटर, सो दैट दे आर मूविंग टूवर्ड्स द आर्किगोनिया, एंड द सेक्शुअल रिप्रोडक्शन इज ऑल्सो वी कैन से टाइप ऑफ ओगैमस, टाइप ऑफ सेक्शुअल रिप्रोडक्शन कैसे होती है, ओगैमस, ओगैमस जैसे कि हमें मालूम है, हम पढ़ चुके हैं, जिसमें फीमेल इज लार्ज एंड पैसिव एंड मेल इज स्मॉल एंड एक्टिव, एंड दीज एंथ्रोजोइड्स दे आर मूविंग विद द हेल्प ऑफ वाटर मीडियम टूवर्ड्स द फीमेल, एंड दिस प्रोसेस इज ऑल्सो कॉल्ड द जूआइडोगैमी, तो जूआइडोगैमी इज ऑल्सो विजिबल, कैन बी सीन इन दिस मार्केशिया, मार्केशिया में नजर आती है, फीमेल सेक्स ऑर्गन्स आर आर्किगोनियोफोर, स्टार्क लाइक स्ट्रक्चर या गैमिटोफोर जिसमें फीमेल प्रेजेंट होता है, दैट इज कॉल्ड द आर्किगोनियोफोर, आर्किगोनियोफोर, दैट सेक्स लाइक स्ट्रक्चर, सॉरी स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर ऑन विच आर्किगोनिया आर अगेन 8 लोब स्ट्रक्चर्स हैविंग 9 रोज, एंड दे आर गिविंग अम्ब्रेला लाइक अपियरेंस, ऐसे लगता है जैसे कि अम्ब्रेला की अपियरेंस हो, और इसके अंदर ही आर्किगोनिया प्रेजेंट होते हैं, ग्रुप ऑफ आर्किगोनिया प्रेजेंट इनसाइड देम, जब भी हम इनका एक सेक्शन कट करके स्लाइड को माइक्रोस्कोप के नीचे देखते हैं, तो फ्लास्क शेप आर्किगोनिया आर विजिबल इनसाइड देम, एंड दिस एंथीरिडिया ग्लोबुलर एंथीरिडिया सराउंडेड बाय पेरिगोनियल लीव्स, उनके चारों तरफ कुछ स्ट्राइल लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स भी नजर आते हैं, जिनको हम मेल के केस में पेरिगोनियल बोलते हैं, और फीमेल के केस में वो स्ट्राइल टिश्यू को हम पेरिचीटियल लीव्स बोलते हैं, जो उनकी प्रोटेक्शन करती हैं आर्किगोनिया की, चैम्बर लाइक स्ट्रक्चर के चारों तरफ कुछ प्रोटेक्टिव कवरिंग होती है फीमेल में, दैट इज कॉल्ड पेरिचीटियल लीफ, एंड मेल में पेरिगोनिया, ये मैंने इसलिए नहीं लिखा बिकॉज दिस इज नॉट मैंशन इन एनसीईआरटी, बट इफ यू वॉन्ट टू हैव ए टू कीप इन माइंड देन यू कैन टेक इट ऑल्सो, ठीक है, अदरवाइज इट इज नॉट नेसेसरी टू रिकैपिचुलेट, पेरिगोनियल लीव्स क्या होती हैं और पेरिचीटियल क्या होती है, ठीक है, अब इसमें आर्किगोनियोफोर में फ्लास्क शेप आर्किगोनिया दैट ऑलरेडी आई हैव ड्रॉन इन जनरल स्ट्रक्चर, और आर्किगोनिया में नेक सेल्स कितनी होती हैं, नेक सेल्स 6 रोज होती हैं, 6 रोज ऑफ नेक सेल्स, एंड वेंटर जो स्वलन होता है उसके चारों तरफ सिंगल रो ऑफ सेल इज दी, सिंगल रो होती है, ये हमने पहले बेसिक में स्ट्रक्चर तो देख ही लिया कि वेंटर क्या होता है और नेक क्या होती है, ठीक है, तो वेंटर इज हैविंग कवर्ड बाय द सिंगल रो ऑफ सेल्स, एंड नेक इज हैविंग 6 रोज ऑफ नेक सेल्स, और नेक सेल्स के अंदर 4-6 रोज ऑफ नेक कैनाल सेल्स आर प्रेजेंट इन केस ऑफ आर्किगोनिया ऑफ मार्केशिया, ठीक है, तो ये भी हम अपना लर्न कर सकते हैं बिकॉज दिस कैन कम ऑल्सो कितनी नेक कैनाल सेल्स होती हैं और कितनी नेक सेल्स होती हैं, कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि रिक्शा में या मार्केशिया में कितनी प्रेजेंट है या फ्यूनेरिया में, दे कैन आस्क और फ्रॉम बोथ ऑफ दिस,
तो व्हाट वी हैव टू कीप इन माइंड, मार्केशियक में नेक सेल्स जो रोज बनाती हैं वो कितनी होती हैं, दैट आर ऑफ हाउ मेनी नंबर ऑफ सेल्स आर देयर, 6 रोज ऑफ नेक सेल्स आर देयर, बट इन केस ऑफ नेक कैनाल सेल्स 4 to 6 रोज ऑफ नेक कैनाल सेल्स आर देयर, क्लियर। एंड स्वोलन वेंटर के चारों तरफ देयर इज वन सिंगल नेक, वन सिंगल रो ऑफ सेल हैविंग द वेंटर कैनाल सेल प्लस द नेक सॉरी एग सेल्स, तो एग सेल्स आर फर्टाइल फीमेल गैमेट, एंथ्रोजोइट्स दे मूव टुवर्ड्स द एग एंड द म्यूसिलेज इज सिक्रेटेड फ्रॉम द नेक एंड कवरिंग कितने सेल्स की बनी होती है, इसमें लिट सेल्स होती हैं, 6 नंबर ऑफ कवर सेल्स आर ऑल्सो प्रेजेंट, दे विल ओपन टू गेट एट वन साइड सो दैट एंथ्रोजोइट कैन स्विम इन साइड द नेक, पासिंग थ्रू द नेक एंड टू मूव टुवर्ड्स द वेंटर टू फ्यूज विद द एग, तो इस तरह से फर्टिलाइजेशन होता है। एंड इफ यू वॉन्ट टू टॉक अबाउट द स्पोरोफिटिक जनरेशन, स्पोरोफाइट इज सिंपलेस्ट टाइप इन रिक्शिया, स्पोरोफाइट और स्पोरोफिटिक जनरेशन जो डिप्लॉयड स्टार्ट होती है उसमें स्पोरोगोनियम बहुत इंपॉर्टेंट फीचर कैरी करता है स्टडी करने के लिए, तो स्पोरोगोनियम सिंपलेस्ट होता है किसमें, रिक्शिया में, सिंपलेस्ट इन रिक्शिया एंड मेड अप ऑफ हैविंग सिंपल कैप्सूल, ओनली कैप्सूल, ओनली कैप्सूल, इसमें रिक्शा के अंदर सेक्स ऑर्गन्स भी एम्बेडिड होते हैं और क्या होता है कैप्सूल भी इसके अंदर एम्बेडिड होता है, सिंपल कैप्सूल, फूट एंड सीट आर एब्सेंट इन केस ऑफ रिक्शा, मार्केशिया में फूट एंड कैप्सूल आर प्रेजेंट, फूट इज प्रेजेंट इन थैलस लाइक स्ट्रक्चर, फूट किस में प्रेजेंट होता है थैलस में, एंड कैप्सूल इज एन इलाबोरेटेड स्ट्रक्चर होता है बाहर की तरफ होता है स्पोरोगोनियम और कैप्सूल, एंड स्पोरोगोनियम के अंदर ही क्या प्रेजेंट होते हैं, what is present inside the sporogonium, some of the spores that are formed by the meiotic division and some of the elater cells, elaters kya hoti hai, diploid cells hoti hai, diploid cells they are meant for dispersal, kiske liye help karti hai, dispersal ke liye, spores ki dispersal mein help karti hai, they are hygroscopic, hygroscopic means they absorb the moisture from the environment and they help in dispersal of the spores, mere kehne ka matlab kya hai ki jo capsule mein कुछ पार्ट तो इलेटर्स में ही रहता है, यानी कि जो भी स्पोरोगोनियम का डिप्लॉयड टिश्यू होता है दैट सम पार्ट इज कन्वर्टेड इनटू इलेटर एंड सम ऑफ द पार्ट इज कन्वर्टेड इनटू स्पोर लाइक स्ट्रक्चर्स बाय द प्रोसेस ऑफ मियोटिक डिवीजन, मियोटिक डिवीजन की हेल्प से, एंड दी स्पोरोफाइट दे आर टोटली डिपेंडेंट ऑन गैमेटोफाइट, लीवर वॉट के केस में चाहे हम रिक्शा की बात करें या मार्केशिया की बात करें, देयर इज नो फोटोसिंथेसिस डन इन दीज कैप्सूल्स, इनमें कोई फोटोसिंथेसिस नहीं होती एंड दे आर कंप्लीटली डिपेंडेंट ऑन द गैमेटोफाइट ऑन विच दे आर फॉर्म, कि स्पोरोगोनियम आर्चिगोनियल फ्लास्क के अंदर जिसके अंदर भी वो प्रेजेंट होता है उसी की थैलस के अंदर ही, फीमेल ब्रांच के थैलस से ही न्यूट्रिशन ड्रॉ करते हैं, एंड इस तरह से हम कह सकते हैं दे आर टोटली डिपेंडेंट ऑन द, किस पे डिपेंड करते हैं, हैप्लॉइड गैमेटोफिटिक जनरेशन पे, तो दीज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वी हैव टू कीप इन माइंड कि दे आर टोटली डिपेंडेंट इन दिस केस ऑफ मार्केशिया, क्लियर, बट इन केस ऑफ रिक्शा ऑल्सो, बट वेन वी विल सी इन ब्रायोसाइडा या मस्काई में देखेंगे तो उसमें क्या होता है पार्शियल डिपेंडेंट होती है, ठीक है। तो अब हम आते हैं स्मॉल अकाउंट एंथोसिरस का भी पढ़ते हैं, तो एंथोसिरस में हम देखते हैं रोइजॉइड्स नहीं होते, थैलस इनका भी बाइलोब स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। एंथोसिरोटोपसाइडा का मेंबर एंथोसिरोस इज देयर ऑल्सो कॉल्ड हॉर्नवर्ट, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इसमें इसका जो कैप्सूल होता है उसके बेस पर जहां से भी स्पोरोफिटिक जनरेशन स्टार्ट होती है उसके बेस पर ही क्या होता है, व्हाट इज प्रेजेंट मेरिस्टेमेटिक टिश्यू इज प्रेजेंट जो कॉन्टिन्यूसली ग्रो करके हॉर्न लाइक स्ट्रक्चर बना देता है, और थैलस में इसकी जो कैविटीज होती हैं ये टिश्यू प्रेजेंट है, पैरेन्काइमेटस टाइप हैविंग स्पेशलाइज्ड नंबर ऑफ क्लोरोप्लास्ट विद डिस्टिंक्ट पाइरिनाइट्स, ये भी इनका करेक्टरिस्टिक फीचर है। और एंथोसोरस के अंदर ही हम देखते हैं नोस्टोक कॉलोनीज, और हम कह सकते हैं कि ब्लू ग्रीन एल्गी इज ऑल्सो प्रेजेंट, नोस्टोक कॉलोनीज आर प्रेजेंट दैट आर प्रेजेंट इनसाइड दिस एंड दैट दे आर मेंट फॉर द
नाइट्रोजन फिक्सेशन प्रोसेसेस. नॉस्टॉक कॉलोनीज आर ब्लू ग्रीन एल्गी और हम कह सकते हैं साइनोबैक्टीरिया. दे आर प्रेजेंट इन कैविटीज, म्यूसिलेजिनस कैविटीज दैट आर प्रेजेंट इन द सेल्स, बिटवीन द सेल्स. सेल्स की डिसोल्यूशन से कैविटी लाइक स्ट्रक्चर बनती है जिसमें ये नॉस्टॉक कॉलोनीज प्रेजेंट होती है. ठीक है. और मोर ओवर एंथ्रस के जो एंथोसीरोटोपसाइडा में सेक्स ऑर्गन्स, दे आर जस्ट सिमिलर टू एंथीरिडिया एंड आर्किगोनिया. ठीक है. और इनकी बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं दी गई, बट ए जनरल अकाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग द थैलस लाइक स्ट्रक्चर इज नेसेसरी एंड इम्पॉर्टेंट ऑल्सो. ठीक है. कॉमन नेम हम इसको क्या बोलते हैं, हॉर्नबॉट. एंड लीफी स्ट्रक्चर्स आर ऑल्सो देयर इन लिवर वॉट्स. उसमें कुछ लीफी ब्रांचेस भी होती हैं हेपेटिकोप्साइडा में, जैसे कि पोरिला इज अ बेस्ट एग्जांपल. मैंने आपको बताया इसमें टू रोज ऑफ लीव्स आर प्रेजेंट दैट आर ऑपोजिट टू ईच अदर एंड दे आर गिविंग ए लिटिल स्टेम लाइक स्ट्रक्चर, स्टेम लाइक अपियरेंस देती हैं, जैसे स्टेम है और उसकी ब्रांचेज होती हैं. तो दिस इज रिगार्डिंग द हेपेटिकोप्साइडा एज वेल एज ऑफ एंथोसीरोटोपसाइडा. बेसिक लाइफ साइकिल पैटर्न तो जैसे कि मैंने आपको बताया है दैट इज वेरी मच सिमिलर इन ऑल दीज ब्रायोफाइट्स, कि इनमें लाइफ साइकिल कैसे चलती है, डिप्लो हेप्लॉन्टिक टाइप. एंड बिसाइड्स दैट द इम्पॉर्टेंट फीचर दैट वी शुड कीप इन माइंड अलॉन्ग विद द डायग्राम दैट आर मेंशन्ड इन एनसीईआरटी ऑल टुगेदर आई हैव टोल्ड यू कि दिस वी हैव टू डू. एंड डिटेल्ड लाइफ साइकिल पैटर्न तो इनका बेसिकली वैसे ही है जैसे कि मैंने आपको अपने लास्ट लेक्चर में बताया था. नाउ वी स्टार्ट विद नेक्स्ट क्लास इम्पॉर्टेंट एंड एडवांस्ड having some distinct characteristics that is mosses or bryopsida, जिसमें हम पढ़ेंगे funaria in detail.